ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਵੀਡੀਓ ਵੇਖੋ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਫਨੀ ਕਮੈਂਟ ਪੜਾਂਗੇ। ਲੈਟਸ गो। काजल में से निकलना की हो गया की हो गया वाह क्या एक्टिंग कर रहा है। जाओ फिनिश और 50 रुपया कट ओवर एक्टिंग की वजह से। निकलो फ्री द ग्रेट इंडियन जस्सू शो। मैं क्या करूं फिर जॉब छोड़ दूं 1500 रुपए दिहाड़ी लगदी एदी। 150 रुपया देगा। जो पता नहीं केड़ा नशा करदे आ, हासा भी नहीं निकलदा इन्हां दा। औरत का चक्कर बाबू भैया, औरत का चक्कर। जीरा जंपिंग इन द पैन। ट्रेनिंग घट दित्ती लगदी है। लेवल सबके निकलेंगे।